पता तो चले साहब, यकीन हो कि न हो, बात तो यकीन की है। इस पूरी महफिल की ताईद चाहता हूं, अगर मैं सच बोल रहा हूं तो चंद लोगों के लिए हमें अपना लहजा और अपनी भाषा और अपनी जुबान और अपनी शायरी बदलना पड़ती है, चंद लोगों के लिए। मैं कह रहा हूं कि यकीन हो कि न हो, बात तो यकीन की है। हमारे जिस्म की मिट्टी इसी जमीन की है। यकीन हो कि न हो, बात तो यकीन की है। हमारे जिस्म की मिट्टी इसी जमीन की है। मेरे वतन के सभी लोग भाई भाई हैं। ये दूरियों की सियासत किसी कमीन की है। बहुत